अगरबत्ती पर आप झंडू बाम लगाइए और करोड़ों रुपए बचाइए। साथ ही बीमारियों से जीवन भर दूर रहिए। आपको एक अगरबत्ती लेनी है, वही जो भगवान की पूजा में इस्तेमाल होती है, मच्छर मक्खी वाली नहीं। अब इस अगरबत्ती पर झंडू बाम या विक्स जो भी आपके घर पर है अच्छी तरह ऊपर से नीचे तक लगा दीजिए। पूरी अगरबत्ती पर बाम अच्छे से फैला देना है। अब इस अगरबत्ती को जलाकर पूरे घर में छोड़ दीजिए। इससे क्या होता है, घर में जो छोटे बच्चे होते हैं जिन्हें बार बार सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है और जो दवा खाने से मना करते हैं, उन पर इसका बहुत अच्छा असर होता है। जब यह अगरबत्ती जलती है तो झंडू बाम की खुशबू और औषधीय भाप पूरे घर में फैल जाती है, जिससे बच्चों की खांसी जुकाम अपने आप ठीक हो जाती है। बस इतना सा काम कीजिए, ना कोई दवा ना खर्चा, और बच्चे रहेंगे बिल्कुल स्वस्थ। तो झंडू बाम का यह देसी हैक आज ही ट्राई करें और प्लीज हमें फॉलो जरूर कर लें।